उमंग आवाज स्पॉन्सर्ड बाय आदिमणि मोहन कानीलाल आसानसोल शाखा पंचायत समिति दफ्तर भेतरे ढुके तक हे অস্ত্র দেখিয়ে ভয় দেখিয়ে তাদের কাছ থেকে নমিনে ইয়ে ডিসিআর তাদের কাছ থেকে কেড়ে নেওয়া হয়েছে। আমাদের সরকার এত ফ্রেশ এবং ফেয়ার ইলেকশন করে সেটা এবারেও প্রমাণিত হবে। ওরা বুঝতে পেরেছে যে আমরা ক্যান্ডিডেট দিতে পারবো না, হেরে যাব, সেই জন্য আগে থেকে অভিযোগ তুলে রাখছে। পঞ্চায়েত চুনাও কে দিন কি ঘোষণা হতে হি আসানসোল কে বারাবানি বিধানসভা ক্ষেত্র সে রাজনৈতিক হিংসা কি খবরে আনে লাগি। गुरुवार को अधिसूचना जारी होने के बाद शुक्रवार से नामांकन भरने और जमा करने का काम शुरू हो गया। वाम मोर्चा और माकपा के एरिया सेक्रेटरी तपन दास ने शुक्रवार को शिकायत की कि जब उनके कार्यकर्ता डीसीआर काटने गए तो उन्हें तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने रोका। इतना ही नहीं, टीएमसी कार्यकर्ताओं ने माकपा कार्यकर्ताओं के डीसीआर छीन लिए। टोटल ग्राम पंचायत समिति चारटे और ग्राम पंचायत एगारोटा কোন কোন এরিয়ার ছিল? দমহানি গ্রাম পঞ্চায়েত, কুচরা গ্রাম পঞ্চায়েত, বারাবনি এবং নুনি এই চারটা গ্রাম পঞ্চায়েত আমাদের। ঘটনা কে বারে বাতাতে হুয়ে মাকপা কে জেলা সচিব গৌরাঙ্গ চ্যাটার্জি নে কাহা কি ঘটনা কি জানকারি ফোন কে জরিয়ে জেলা প্রশাসক কো দেনে কি কোশিশ কি গই লেকিন জেলা প্রশাসক নে ফোন নহি উঠায়া। যদি জেলা প্রশাসন ইস পর কোই কদম নহি উঠাতা হ্যায় তো আনে ওয়ালে দিনো মে ডিএম কার্যালয় কা ঘেরাও কিয়া জায়েগা। ফ্রন্টের এবং বাম এবং গণতান্ত্রিক শক্তির যারা রয়েছেন তাদেরকে সেখানে বাধা দেওয়া হচ্ছে, এটা খবর পেয়েছি। আপনাদের সামনেই দেখলেন আমি এখানে ডিএম সাহেবকে ফোন করার চেষ্টা করেছি, যাই হোক উনি ফোন ধরেননি। আমাদেরও যারা আছেন ওখানে দায়িত্বে তাদেরকে বলেছি যে এখানে হচ্ছে দেখা এবং গোটা জেলাতেই ওরা এই জিনিস করার চেষ্টা করবেন। কিন্তু আমরাও এটা বলে রাখছি যে আমরা কিন্তু কোনো জায়গাতেই হচ্ছে যে একদম নিষ্ক্রিয়ভাবে থেকে তৃণমূলকে সুবিধা কোনো জায়গাতে এবং বিজেপিকে সুবিধা আমরা কোনো জায়গাতেই করতে দেব না। কেন্দ্রীয় বাহিনী ডেপ্লয় করলেও আপনাদের কাছেও কেন্দ্রীয় বাহিনীর অভিজ্ঞতা আছে, আমাদের কাছেও কেন্দ্রীয় বাহিনীর অভিজ্ঞতা আছে এবং সেই কেন্দ্রীয় বাহিনী হচ্ছে যে ধর লক্ষণ হয়ে বসে থাকে এখানে। কাজে আমাদের কাছে হচ্ছে জনগণই কেন্দ্রীয় বাহিনী। সিপিএমের যে রাজ আমরা দেখেছি যে কলেজগুলোয় কীভাবে আমাদের মাথা ফাটিয়ে নির্বাচন করত, আর আমরা ভোটই দিতে পারতাম না, আমরা পেপারই নিতে পারতাম না। এখন তাহলে এই যে পঞ্চায়েতে যেগুলোতে সিপিএম বা বিজেপি জিতেছে তাহলে সেগুলো কি করে জিতলো যদি ওরা নমিনেশন না দিতে পারছে? তো সেই জন্যে যারা বিরোধীতে থাকে তারা এগুলো বলে, অভিযোগ করে। আমাদের সরকার এত ফ্রেশ এবং ফেয়ার ইলেকশন করে সেটা এবারেও প্রমাণিত হবে। ওরা বুঝতে পেরেছে যে আমরা ক্যান্ডিডেট দিতে পারবো না, হেরে যাব, সেই জন্য আগের থেকে অভিযোগ তুলে রাখছে। দূসরি তরফ আসানসোল দক্ষিণ বিধানসভা ক্ষেত্র কি বিধায়ক অগ্নিমিত্র পল নে পঞ্চায়েত চুনাও কে তারিখ কি অচানক কি গই ঘোষণা কো লেকর কই সওয়াল খড়ে কি সাথ হি উনহোনে ইয়া ভি কাহা কি ঘোষণা কে হোতে হি পুরে রাজ্য মে জগহ জগহ সন্ত্রাস শুরু হো চুকা হ্যায়। উনহোনে ইয়া ভি কাহা কি কই জগহ পর নমিনেশন কে লিয়ে জা রহে লোগো কো নমিনেশন ফর্ম নহি মিল রাহা হ্যায়, উচিত সহায়তা নহি মিল রহি। দেখুন, আমরা অনেকদিন ধরেই প্রস্তুতি নিচ্ছিলাম, কিন্তু আমাদের জন্য এটা খুব শকিং যে যেভাবে অ্যানাউন্স করা হলো ডেট আজকে। ইউজুয়ালি আমরা যেটা দেখেছি, যেটা নিয়ম, সেটা হচ্ছে যে অন্য দলের সাথেও মিটিং হয়, সর্বদলীয় বৈঠক হয় এবং তারপরে এক ডিসিশন নেওয়া হয় যে কবে হবে। কিন্তু এখানে কোনো মিটিং নেই, কোনো আলোচনা নেই এবং হাতে মাত্র ছটা দিন, আর মাঝে রবিবার বাদ ছটা দিন হাতে সময় দেওয়া হয়েছে। তো যদিও আমরা প্রস্তুত, কিন্তু আমরা দেখা যাক, আমরা সব রকমভাবে এবং আমরা যেভাবে দেখছি আজকে সারা পশ্চিমবঙ্গ জুড়ে যেভাবে অলরেডি সন্ত্রাস শুরু হয়ে গেছে, জায়গায় জায়গায় ফর্ম নেই, ফর্ম দিতে পারছে না, জায়গায় জায়গায় যারা নমিনেশন করবে সেই অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের লোকেরা নেই, তারা বলছে আমাদের কাছে কোনো খবর নেই, আর জায়গায় জায়গায় যারা আমাদের এমএলএ বা বিধায়ক, আমাদের এমপি যারা গেছে বা আমাদের নেতৃত্ব যারা গেছে সেখানে তাদেরকে মারধর করা হচ্ছে, গাড়িতে গাড়ি ভাঙা হচ্ছে। আমাদের জয়নগরে আমাদের যখন নমিনেশন করতে গেছে তখন সেখানকার তৃণমূলের নেতৃত্ব তাদেরকে মারধর করে সমস্ত কাগজপত্র ছিনিয়ে নিয়েছে। ডায়মন্ড হারবারও কিছু জায়গাতে এগুলো হয়েছে, এগুলো তো হবারই আছে। আমরা তো আগেই বলেছিলাম রাজ্য পুলিশ দিয়ে যদি ভোট হয় তাহলে আবার ভোট হবে না, আমাদের সেন্ট্রাল ফোর্স দরকার, সেটাই হচ্ছে। আঠেরোই আসানসোল রেল পর বাবুতলাব ইলাকে মে স্থিত এক ঘর মে ঘুসকর আলমারি তোড়কর চোর নে গহনে সহিত লগভগ 20,000 রুপে নগদ চুরা লিয়ে। ঘরওয়ালো নে চোরি কা ইলজাম পরিজনো পর হি লাগায়া। চুরায়ে গয়ে গহনো আর নগদ কে বারে মে বাতাতে হুয়ে সকিলা খাতুন নে কাহা কি উসকে সসুর আব্দুল বারিক আর ভগনে সদ্দাম নে মিলকর
चोरी की इस घटना को अंजाम दिया है। सकीला खातून का कहना है कि सद्दाम को नशे की लत है, इससे पहले भी उसने इस घर में चोरी की थी। ये कब हुआ? अभी चार बजे हुआ। घर पे कोई था या फिर नहीं? कोई नहीं था। तीन बजे हुआ, तीन बजे का हुआ। हम लोग नीचे पर भी जांच मिली है, उसको छान करके पूरा दवाया वो काट दिया, काट करके अलमारी को पूरा छान चुक दिया। क्या क्या था सामान घर पे आपका? चांदी का सेट था, मेरा आयरिंग था, मेरा बाबू का सामान था, आयरिंग काजी का रूबोल सोना का आयरिंग था, अंगूठी था, सोना का आयरिंग था, अंगूठी था, गला का सेट था, मेरा बाबू का था, अपना पैसा भी था 20,000 अलमारी में, अब कुछ सामान नहीं आदि के पूरा मेरा अलमारी। क्या चाहते हैं आप? नया अलमारी क्या? नया अलमारी हम अपना लेंगे। मेरा अलमारी देखिए कैसा कर दिया है, घर में चढ़ करके सब सामान चोरी कर लिया। इसका गुड़ का गाछ इसका नाना है, चोरी करवाने में आ गया उसका नाना, हर हाथ दिया वो सपोर्ट करता उसका नाना। आपका शक किस पे जा रहा है? ये सद्दाम कौन है? मेरा भगना है। और आप नाना का भी नाम ले रहे थे, वो कौन है? मेरा ससुर है। क्या नाम है उनका? उसका बारिक मियां नाम है, बारिक खान। ये बारिक खान। ये घटना कितने बजे तक हुआ? लगभग कि फर्नीचर बहुत आकर्षक लगता है बहुत महंगा है। अरे नहीं, उतने महंगे नहीं, रीजनेबल रेट पर ही लिए। अच्छा आओ मैं तुम्हें अपना दीवान सेट दिखाती हूँ। डिजाइन तो बहुत अट्रैक्टिव है, लगता है क्वालिटी में दम नहीं होगा। कौन कहता है, ये फर्नीचर वर्ल्ड क्लास है, प्योर सागवान के, क्वालिटी दार और टिकाऊ भी। क्या सच में? हाँ, तुम्हें भी फर्नीचर लेना हो तो फर्नीचर वर्ल्ड एक बार जरूर जाना, वहाँ फर्नीचर के एक से बढ़कर एक कलेक्शन, वो भी तुम्हारे बजट में, साथ ही वहाँ फाइनेंस फैसिलिटी भी उपलब्ध है। सच में? तब आज ही अपना हबी को कहूँगी फर्नीचर वर्ल्ड चढ़े। फर्नीचर लवर्स की पहली पसंद, जीटी रोड शनि मंदिर के सामने, नूरुद्दीन रोड आसनसोल। धूलकण और जहरीली गैस के मिश्रण से बना ये गहरा धुआं बनपुर के इसको स्टील प्लांट से निकल रहा है, जो प्लांट के आसपास के इलाके में फैलकर वातावरण के लिए एक खतरा उत्पन्न कर रहा है। इस धुएं से फैल रहे प्रदूषण के कारण आसपास के क्षेत्र के लोग परेशान हैं, जिसे लेकर वार्ड नंबर 98 की पार्षद कहकशा रियाज खुशी ने इसको के डीआईसी ऑफिस को एक ज्ञापन देकर इस प्रदूषण पर नियंत्रण करने के लिए उचित उपाय करने की मांग की। एक्चुअली हमारा जो लोकेलिटी है वार्ड 98 धर्मपुर हुसैन नगर रांगापाड़ा हड़ामडी, हम लोग इस पॉल्यूशन से, जो पॉल्यूशन इंडस्ट्री से निकलता है, उससे हम लोग काफी परेशान है, और इस वजह से हम लोग आज एक चिट्ठी यहाँ पर डीआईसी ऑफिस में दिए हैं। इसका एक कॉपी हम लोग पॉल्यूशन बोर्ड में भेजेंगे, वेस्ट बंगाल पॉल्यूशन बोर्ड में, ताकि इस पे एक्शन हो सके। मैनेजमेंट से क्या बात हुई? देखिए मैनेजमेंट से हमारी बात ये हुई है कि मैनेजमेंट को हम लोगों ने कहा कि आप अपना सिस्टम अपडेट कीजिए, और जो आपका पॉल्यूशन फ्री करने के लिए उस पर आप लोग ध्यान दीजिए, आप लोग इंडस्ट्री में कुछ ऐसे मशीन्स बताइए जिससे कि ये पॉल्यूशन हम लोग को जो नुकसान पहुंचा रहा है वो ना पहुंचाए, और प्लस वहां से भी हम लोग को श्योरिटी दिया गया है कि हम लोग जो है इस पे नजर रखेंगे। आज सेजे उठेछे आदि मोहिनी मोहन कांजीलाल आसानसोल शोरूम 116 जीटी रोड अपोजिट ऑफ वेटरन पेट्रोल पंप। आदि मोहिनी मोहन कांजीलाल जखन बेनारसी सम्भ्रांत होतेई हबे, तार पाशापाशी शिफन गाउन क्रॉप टॉपेर रकमारी, पाशापाशी रयेछे मेल फ्रेंड्सदेर जन्य विपुल पंजाबीर अपशन। आदि मोहिनी मोहन कांजीलाल आसानसोल शोरूम 116 GT Road, opposite of Veteran Petrol Pump. कोयला कारोबारी जयदेव खां के चारकोल फैक्ट्री में काम करने वाले एक मजदूर का शव रहस्यमय तरीके से चीताडांगा इलाके के सिंघारन नदी के किनारे गुरुवार की दोपहर को पाया गया। बताया जा रहा है कि 35 वर्षीय प्रिंतल विद दंडाल के काजोड़ा स्थित लच्छीपुर बिंदपाड़ा का रहने वाला था। लाश की अवस्था को देखकर स्थानीय लोगों ने हत्या की आशंका जताई है। घटना की खबर अंडाल थाना पुलिस को दी गई। पुलिस ने लाश को कब्जे में लेकर आसनसोल जिला अस्पताल पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और जांच में जुट। मामले की तहकीकात के लिए पुलिस उस इलाके में लगे सीसीटीवी फुटेज की भी पड़ताल कर रही है। तो हम लोग सोए हुए थे, तब हम लोग सब लड़का लग दौड़ के गए, उस बाद पुलिस आया, उस बाद बॉडी को देखा, बोला पोस्टमार्टम के लिए लेके गए। यही मोटा मोटी 5:30 बजे लेके गए। कितने बजे मिले? ये मोटा मोटी 4 बजे खबर में। क्या करता लड़का? लड़का ये जयदेव खा का अथी में काम करता था। 8 बजे गया, कुछ लड़का से पता चला, बोला उसको रिटेन कर दिया था, घुमा दिया।
यही पता, अब इंक्वायरी वहाँ करना होगा जाके किसको घुराया गया कि नहीं किया। आपको क्या मालूम हो रहा है, क्या मैंने हम लोग तो लग रहा है कि कोई झूठ झमेला करके या कुछ करके जैसा कर दिया था, लग रहा कि कोई मारू तो फेंक दिया। क्या नाम था लड़का? नाम पिंटस बीन। सवाल ये है कि इस बूढ़ी माँ ने तो अपना जवान बेटा, अपना एकमात्र सहारा खो दिया है। क्या बंगाल की पुलिस इनके बेटे की मौत की गुत्थी सुलझा पाएगी? यदि प्रिंतल बिंद की हत्या की गई है तो हत्यारे कब तक सलाखों के पीछे होंगे और इस बूढ़ी माँ को इंसाफ कब मिलेगा? क्या किया बाबू तदगी? हम सोचा नारे काम में गया, खाना उना ले गया बाबू, खाना ले के गया, बोला जाते हैं भैया काम में, हम सोचा काम में चला गया है। सांझ में हुआ उन्हें से हल्ला आया कि सुतर भैंस वाला, उन्हें बोला कि एगो बच्चा सुत, आपको बेटा सुता है उन्हें नदी में, साइकिल उन्हें थी, खाना उन्हें बिगल है, चप्पल उन्हें बिगल है, और उसको उतना दूर में सुता दिया है गड्ढा में। गया तो बाबू को प्राण कुछ नहीं रहा, मुँह में पानी में दिए कुछ बाबू को कहाँ काम करता था बाबू? अरे ये नहीं बाबू सुनकिन का नहीं काम करता रहा, जब केस भी लगाया रहा बाबू के काम करने जाता रहा। कितने बजे घर से निकला था? 8 बजे निकला है घर से। तो क्या मालूम हो रहा है क्या आप कैसे किसी से झगड़ा था क्या? नहीं बाबू झगड़ा था झगड़ा बड़ा सीधा नहीं था बाबू, झगड़ा बड़ा के आपका कौन लगता है बेटा?